जुनूबी एशिया में इस्लामिक स्टेट, दाइश के बढ़ते हुए ख़तरा के मौजू पर तस्करा करने के लिए एम्स्टर्डम शहर के यूरोपियन फाउंडेशन फ़ॉर साउथ एशिया स्टडीज़ ने वेबिनार किया जिसमें बताया गया कि तकरीबन 2000 से ज़्यादा दाइश के कारकुन और काफ़ी तादाद में इनसे हमदर्दी रखने वाले लोग जुनूबी एशिया में बढ़ रहे हैं जिसमें पाकिस्तान का अहम किरदार है मसला तहरीक तालिबान पाकिस्तान पाकिस्तानी तालिबान और इन जैसी दीगर तनजीमें जुड़ी हुई हैं डॉक्टर पॉल स्टॉट जो कि दहशतगर्दी इंतहा पसंदी और दीगर परस्त मौजुओं के तहकीकार, एकेडमियन और कलमकार हैं ने बताया कि दाइश दुनिया भर के सुन्नी मुसलमानों से एहसास जुल्म के ख़िलाफ़ इकट्ठा होने की अपील करता है आखिर में नतीजे में कहा गया कि एक लंबे अरसे में पाकिस्तान दहशतगर्द पैदा करने और मुरतकब करने वाला मुल्क बनकर उभरा